दे। मैंने ये देखे, मैंने हाथ साफ करना, मेरे हाथ कितने गंदे हुए हैं प्लीज। भाई टिश्यू नहीं है मेरे पास। तो आप खड़े होके बात तो करें ना, आप भाग कर रहे हैं। इतना गंदा है, इसको देख कैसे बात करूं? तो क्यों आपको नहीं होता? आपके नाक से नहीं निकलता? नहीं है, जस्ट रिलैक्स। ये देखें कुछ भी नहीं था। आप बस मुझे टिश्यू दे दें। आपके कपड़े तो नहीं गंदे हो गए? आई एम सॉरी। आपके पास टिश्यू होगा? टिश्यू मेरे